अस्सलाम वालेकुम सर जी, हम अपनी गाड़ी बनवाने आए हैं। हम कोई मैकेनिक तो है नहीं, कोई आइडिया है नहीं ब्रेक शू बनवाने का। तो ये गाड़ी खड़ी है हमारी और ये ब्रेक बन रहे हैं। तो नमाज़ पढ़ी थी, नमाज के बाद यहाँ पे आ गए हम ब्रेक बनवाने। अब ये काम हो रहा है यहाँ पे, देखें। अब पता कुछ नहीं है काम का, तो देखें। अब ये साहब ये कह रहे हैं कि 1 साल हुआ है इनको काम शुरू किए हुए और अल्लाह ताला बस बरकत दे। तो मैं ये कहूँगा कि पहला एक्सपीरियंस है मेरा। एवरीथिंग ही इज़ शोइंग मी कि यार काम कैसे हो रहा है। ये मेरे गाड़ी की डिस्क लगी हुई है यहाँ पे, ये देखें। इसको ये चूँकि ये कट लगा रहे हैं, फाइन हो गई है ना, तो ब्रेक पकड़ नहीं रहा है। तो ये पूरा सिस्टम दिखा रहे हैं कि कैसे काम हो रहा है। तो आई डोंट नो, क्योंकि मैं मैकेनिक नहीं हूँ, मुझे नहीं पता कि सही चलेगी नहीं चलेगी, लेकिन बकौल इनके कि काम बोलेगा। और जब काम बोलेगा तो डेफिनेटली आपने रेफ़र भी करना है लोगों को। तो नाम आपका क्या है सर? राजा ज़हीर। राजा ज़हीर भाई, अल्लाह ताला इनके रिस्क में बरकत दे। और मैं हूँ कराची के लोग चैनल का नाम है, आपको पता है। तो देखते रहिए। ये डिफेंस तूबा मस्जिद फ़ेज़ 2 में ये शॉप है इनकी, और इन्होंने 1 ईयर हुआ है खोला है। तो खैर अल्लाह ताला इनको खूब बरकत दे। अगर ये ईमानदारी से काम करते हैं तो डेफिनेटली इनका काम नंबर भी आप देख लें, ऊपर आना चाहिए इनको। और अल्लाह ताला इनकी नेक नियति को कबूल करे। चलें जी, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग के साथ हाज़िर होंगे। कराची के लोग में अब्दुल्ला आपके साथ। टेक केयर, देखते रहिए। अस्सलाम वालेकुम।